हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो गाइस नए वीडियो में स्वागत है। तो गाइस आज देखो एक फ़ोन आया है, ओप्पो का फ़ोन है। इसका चार्जिंग पिन इशू है, ठीक है। अब चल रहे हैं इसका चार्जिंग पिन जैक लगाने के लिए। तो गाइस वीडियो में बने रहो यार, देखो कितना आसान से लगाते हैं। ये देखो इसका जो प्लेट ऊपर वाला है ना, जो ढक्कन जिसको बोलते हैं, इसको ढक्कन थोड़ा गर्म करेंगे तभी निकलेगा, क्योंकि इसमें ग्लू लगा के इसको चिपकाया गया है। और ऐसे तो निकलेगा नहीं जब तक इसको गर्म करके निकालेंगे। तो देखो अभी यहाँ पे मशीन रख दिए हैं, जो हीटिंग मशीन होता है। इस पे फोल्डर जो लगाने वाला होता है, फोल्डर नहीं, ग्लास, वो क्या बोलते हैं उसको, टच अलग करने वाला। तो इसी पे रख के हम इसको हीट करके इसको पहले वाला पीछे वाला ढक्कन वाला खोलते हैं, ठीक है। चलो इसको हम रख देते हैं, थोड़ा समय लेगा इस पे, तभी गर्म हो जाएगा अच्छे से। तो ग्लू आराम से ढीला हो जाएगा, आराम से चिमटी की सहायता से आराम से उसको निकाल लेंगे, तब इसका चार्जिंग पिन जैक लगाएंगे, ठीक है। तो गाइस वीडियो में बने रहिए, हम दिखाते हैं आपको कैसे लगता है चार्जिंग पिन। देखो ये गर्म हो गया है, अब देखते हैं इससे निकल जाता है कि नहीं। देखो ये निकल गया बहुत आराम से, गर्म हल्का किए हैं, बहुत आराम से निकल गया, कोई दिक्कत नहीं हुआ। चलो पहले इसका स्क्रू जितना है आराम से खोल लेते हैं, आओ पास से दिखाते हैं गाइस। चलो इसको फटाफट जो है कि इसका स्क्रू खोल लेते हैं। जो है कि फ़ोन से अलग कर दिए हैं प्लेट को। ये इसका चार्जिंग जैक चेंज करना है, पिन इसका चेंज करना है, तो अलग करेंगे तभी चेंज कर पाएंगे। अब चलो पहले इसका जो पुराना वाला पिन है इसको अलग करते हैं प्लेट से, और इसको अलग मतलब निकाल देते हैं। अब निकालने के लिए पहले इसे पेस्ट लगाना होगा, हार्ड करेंगे इसको, थोड़ा गर्म करेंगे तो थोड़ा सा पेस्ट लगा लेते हैं, ठीक है। पेस्ट लगाएंगे तो बहुत आसान से निकल जाएगा। चलो पहले इसका पेस्ट लगा के इसको निकालते हैं। तो आप लोग गाइस लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए, जहाँ अच्छा लगेगा भाई कमेंट करो। देखो चार्जिंग पिन कितना आसान से, मतलब आसान तरीका से चार्जिंग पिन लगाना आप लोग सीख जाएंगे अच्छे से, ठीक। चाहे एंड्रॉयड फ़ोन हो या कीपैड फ़ोन हो। कीपैड फ़ोन में तो हालांकि पूरा प्लेट ही रहता है, और इसमें अलग अलग सब पार्ट अलग रहता है एंड्रॉयड फ़ोन में। चलो अब इसको अलग करके निकालते हैं, थोड़ा सा हीट करके निकालेंगे, ठीक है। तो हीटिंग मशीन से चालू कर लेते हैं। देखो ये हीटिंग मशीन है, ठीक है। अब इसी से गर्म करके निकालेंगे। देखो कितना आराम से निकल गया, बहुत आराम से ये पिन निकल गया है। अब न्यू वाला पिन जो है कि इसमें डालेंगे। अब थोड़ा इसको ना सोल्डिंग मशीन से साफ़ कर लेंगे अच्छे से। ये जो इसका होल नहीं है 1 2 3 4, इसको ना सोल्डिंग मशीन से आराम से साफ़ कर लेंगे, तब इसके बाद आराम से, अब हीटिंग मशीन की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब सोल्डिंग मशीन से ही लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। ये पुराना वाला देखो पिन ख़राब हो गया था, ठीक है। अब इसमें न्यू वाला पिन डालेंगे। चलो इसको साइड में कर देते हैं। चलो पहले इसको हम साफ़ कर लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पर देखिए जो कि इसका जो होल था चारों साफ़ हो गया है, ठीक है। अब इसमें चलो पिन लगाते हैं। अब इसको जो है हल्का हल्का सोल्डिंग मशीन से ना हल्का हल्का इस पर रांगा रख देंगे। ये जो पिन है, ठीक है, ये वाला पिन जो है इस पर जो है कि थोड़ा थोड़ा रांगा लगा देंगे कि जो पिन का होता नहीं है ये वाला अच्छे से चिपक जाए, ठीक है। चलो इसमें हम अब डालते हैं नया पिन। अब नया पिन निकाल लेते हैं। ये देखो नया पिन ले लिए हैं। अब इसमें जो लगेगा वही निकाल सकते हैं आप लोग। ये देखो नया पिन निकाल दिए हैं, ठीक है। अब चलो इसमें, अब देखो हीटिंग मशीन की ज़रूरत है नहीं, तो हीटिंग मशीन को बंद कर दिए हैं। अब जो है कि सोल्डिंग मशीन से ही इसको लगाएंगे, ठीक है। चलो गाइस अब लगाते हैं, आप लोग वीडियो में देखिए कैसे लगता है। तो यहाँ पर देखिए पिन जो है लगा दिए हैं, ठीक है। अभी रांगा नहीं रखे हैं, अभी रांगा नहीं लगाए हैं, बस सिर्फ पिन को इसमें एडजस्ट किए हैं। अब देखो पूरा एडजस्ट हो गया है, ठीक है। दोनों तरफ देख लीजिए, इस बार भी एडजस्ट हो गया है और इस बार भी। अब जो है कि इस पर चलो रांगा लगाते हैं, ठीक है। आराम से लगाएंगे, कोई किसी में सटे हो, ठीक है। प्लस माइनस देख के, इसमें क्या है कि सब आराम से बैठ जाता है, कोई दिक्कत नहीं होता है।
चलो इसमें थोड़ा पेस्ट लगा लेते हैं, पेस्ट लगा के तब रांगा लगाएंगे, ठीक है। चलो यहाँ पर देखो हम इसको थोड़ा सा पेस्ट लगा लेते हैं। पेस्ट लगाने से क्या होता है कि रांगा जो है कि किसी में सटा रहता है ना, तो ये पेस्ट की वजह से अलग हो जाता है, ठीक है। देखो ये जो कि सब में पेस्ट लग गया है। अब जो है कि रांगा चलो लगाते हैं, सोल्डिंग करते हैं अब इसका। ये सोल्डिंग मशीन है, ठीक है, ये रांगा है। चलो इसमें थोड़ा थोड़ा लगा देते हैं। तो यहाँ पर देखिए रांगा लग गया है, ठीक है। अब कोई दिक्कत नहीं होगा। और जो छोटा कहीं छूटा हुआ है उसको आराम से लगा देंगे हम लोग। ये देखो लग के कंप्लीट हो गया है। चलो अब ट्राई करते हैं। ये रहा फ़ोन ओप्पो का। चलो अब इसे लगा के देखते हैं। ये नेटवर्क आईसी है, ठीक है। नेटवर्क जो तार नहीं होता है, नेटवर्क आईसी वाला तार है, वो टूटे नो। इसको देख के आराम से इसको बैठाएंगे इसमें। ये देखो पत्ता है, ठीक है, इसको लगा लेते हैं आराम से। ये लग गया है। चलो पहले चेक कर लेते हैं, तब इसका कसेंगे, ठीक है। ये देखो इसमें लग गया है चार्जिंग पिन। देखो डिस्प्ले पर लाइट आएगी नहीं। देखो गाइस यहाँ पे चार्जिंग उठा लिया है, ठीक है। अब ये चेक हो कर लिए हैं। अब चलो इसको कस देते हैं, ठीक है। ये नेटवर्क आईसी जो है ना, इसको आराम से लगा देंगे। जो जैसे था वैसे लगाकर अब कस देंगे, ठीक है। कोई दिक्कत हुआ गाइस लगाने में, कोई प्रॉब्लम हुआ तो कमेंट करो। ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये देखो नेटवर्क आई तार है, ठीक है। ये आराम से बैठ गया। चलो अब इसको कस देते हैं। ये देखो गाइस जो है कि सारा स्क्रू कस दिए हैं, ठीक है, कोई स्क्रू नहीं बचा है। अब चलो चेक कर लेते हैं, एक बार कसने के बाद भी चेक कर लेते हैं चार्जिंग उठा रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर देखो 2% हो भी गया, ठीक है। फाइनली दोस्तों ये फ़ोन बन के रेडी हो गया है। आप लोग देखें 2% चार्ज भी हो गया है। तो ऐसे वीडियो देखने के लिए गाइस आप लोग को चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको डेली वीडियो मिलता रहेगा देखने के लिए। तो चलो गाइस अब हम नेक्स्ट फ़ोन हमको बनाना है, ठीक है। अब देखो इसका है फोल्डर चेंज करने के लिए। देखो ये फोल्डर फूट गया इसका। तो अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा फोल्डर कैसे बनता है, सिंपल आसान तरीका फोल्डर बनाने का। तो फाइनली इसका चार्जिंग इशू था, तो ये कंप्लीट हो गया है। चलो गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस जय हिंद।